दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कैरियर का पैकेज यूनिट है। इसका प्रॉब्लम कुछ नहीं था, बस खाली ऐसे चेक करने के लिए इसको ओपन करें। हमने कहा आप लोग को भी एक वीडियो बना के दिखा दें। मेड इन यूएस है, यूनाइटेड ऑफ अमेरिका। आप लोग देख सकते हैं बेल्ट इसका 52 का नंबर का लगा हुआ है। बेल्ट सही है। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।